बारिश हुआ फिर तो आप कर देंगे। तो भाई लोगों ये कसोल का बॉनफायर, ये हमारे कैंप हैं। ये कैंप हैं, देखिए भाई साहब। ये है सेब का पेड़ और ये इनका है बार बैठ के पीने का। देखिए देखो पार्टी चल रही है, बियर की बोतलें दबा के रखी है। अब देखिए भाई साहब, ये है इनका बॉनफायर कैंप। रिवर हम मॉर्निंग में जाएंगे। ये देखिए कपल बैठ के अपना एंजॉय कर रहा है। बॉनफायर का एंजॉयमेंट इतना तगड़ा एंजॉयमेंट कि बस यादगार अपनी रखने के लिए आए हैं ये लोग। बॉनफायर है देखो, ये देखो ये चल रही है गाड़ी। ये देखो ये चल रही है गाड़ी, देखो। ये हमारे ड्राइवर साहब देखो सेट होने के लिए बैठ गए तुरंत। अभी करेंगे गमछा बिछा के डांस। बॉनफायर पार्टी। पास आओ।
माफ करना, गलती मारे से हो गई मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई। छत पे सोया था बहनोई, छत पे सोया था बहनोई, मैं तले समझ के सो गई, मुझको राणा जी माफ करना,